माँ शाम को जब आप ऑफिस से घर जाओ, जाते ही पत्नी से कहना चलो मूवी देखने चलते हैं, फटाफट तैयार हो जाओ, खाना भी हम बाहर ही खाएंगे, मैं 10 मिनट में बाजार से आया। उसके बाद बाजार जाना, अपना मोबाइल स्विच ऑफ कर देना, रात को 11 बजे घर लौटना और लौटते ही बस एक सवाल करना, खाने में क्या बना है। बस उसके बाद पत्नी आपको जिन आंखों से देखती है, शास्त्रों में उसको ही शिव जी की तीसरी आंख कहा गया।